welcome to our channel All Rounder A to Z। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आंचल सोनी और आज मैं आपको रियल सीक्रेट ऑफ यॉर्निंग बताने वाली हूँ। तो दोस्तों, यॉर्निंग हमें जब ही आती है जब हम स्लीपी फील करते हैं। तो स्लीपी फील करने पर हमारी जो लंग्स हैं उसमें ऑक्सीजन अच्छे से नहीं जा पाता है। ये कॉज करता है शॉर्टेज ऑफ ऑक्सीजन इन आवर बॉडी। दोस्तों, हमारी बॉडी में शॉर्टेज ऑफ ऑक्सीजन हो जाती है, इसका रिज़ल्ट है यॉर्निंग। तो दोस्तों, यॉर्निंग आपने नोटिस तो किया ही होगा कि जब यॉर्निंग करते हैं तो खुद ब खुद हमारा मुंह बड़ा सा खुल जाता है, जैसे वो ऑक्सीजन अच्छे से ले ले और जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो पूरा का पूरा हटा सके। थैंक यू दोस्तों, एंड प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट कीजिए। थैंक यू।